दोस्तों देखिए ये कैसे लड़की अपनी बीमार ससुर को सब्जी और बड़ा पाव खाने देती है और खुद अपने ससुर को दिखा दिखा कर चिकन मटन खाने लगती है। जब ये बुरा आदमी अपनी बहू से थोड़ा चिकन मांगती है, ये लड़की अपने ससुर को तुरंत मना कर देती है। लेकिन दोस्तों तभी उसके हस्बैंड अपना काम खत्म करके घर आ जाती है। अपने हस्बैंड की आवाज सुनकर ये लड़की तुरंत खाने की प्लेट को बदल देती है और अपने ससुर को खाने को बोलती है। अपनी बीबी और पापा को एक साथ खाता हुआ देखकर ये लड़का बहुत ही खुश हो जाते हैं। लेकिन तभी इस लड़के का इमरजेंसी फोन आ जाती है और उसको तुरंत अपने काम में वापस जाना पड़ता है। लेकिन जाते समय इस लड़के का चाबी वहाँ पर ही गिर जाती है। गाइस आगे जो होने वाली है वो देखकर आप तो रो ही पड़ोगे। वो देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना प्लीज दोस्तों, एक बटन ही तो दबाना है। गाइस इस लड़की की हस्बैंड जैसे ही बाहर जाती है, ये लड़की तुरंत अपने ससुर को काम पे लगा देती है, यहाँ तक कि मारने के लिए हाथ भी उठा देती है। नेक्स्ट पार्ट के लिए पार्ट 2 जरूर लिखना।